हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल अगेन। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप कि आप सब लोग ठीक होंगे। आज का जो वीडियो है गाइस, वो आज मैं हाइकिंग में जा रहा हूँ। तो मैं कभी गया नहीं हूँ हाइकिंग पर यहाँ जर्मनी में, तो पता नहीं कैसा है, जगह कैसा होगा कैसा नहीं है, कभी गया नहीं हूँ। तो देखते हैं कैसे है और कैसा नहीं। तो गाइस वीडियो के आखिर तक बने रहें, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे वीडियो को लाइक कीजिए। तो गाइस मिलता हूँ आपको हाइकिंग की जगह पर। तो यार दोस्तों, अभी हम लोग पहुंच चुके हैं। काफ़ी गर्मी है यार, तो कोई नहीं, लेकिन भी चलते हैं। शायद पहाड़ों पर चलना पड़े या नहीं, मेरे को नहीं पता कि इधर है या इधर जाना पड़ेगा। तो पहले जाके देखते हैं। इस जगह का नाम है Biberach। ओ Biberach, इस जगह का नाम है Biberach। और एक्चुअली दिस इज ऑल्सो ब्लैक फॉरेस्ट, राइट? Middle of Black Forest. या तो हम अभी ब्लैक फॉरेस्ट में ही हैं, ब्लैक फॉरेस्ट के अंदर। और मेरा तो अभी से सांस फूलना शुरू हो गया। शायद काफ़ी ऊपर तक चलना पड़ेगा शायद। ये जंगल स्टार्ट हो गया दोस्तों। यह देख सकते हो दोस्तों, गाड़ी और बाइक लेना मना है इस पर, ये जंगल पर, यानी कि सब को पैदल ही चलना पड़ेगा। और शुक्र है छाया आ गया, छाया पर आ गए हैं अभी। और पता नहीं यार कि ब्लॉगर्स कैसे बोलते हैं कैमरा पर, मेरे को तो बिल्कुल ही कंफर्ट नहीं हो रहा है बोलने को। लेकिन कोई नहीं, धीरे धीरे सीख जाएंगे। बहुत दिनों के बाद पहाड़ी में चल रहा हूँ यार। हाँ, मैं भी एक पहाड़ी हूँ, लेकिन तकरीबन 1 साल बाद चल रहा हूँ मैं। हालांकि मेरे गांव पर इससे भी ज़्यादातर पहाड़, बहुत पहाड़ रहे हैं। और रास्ते तो पूछो ही मत दोस्तों, ये तो कुछ नहीं है, बस सब तो प्लेन जैसा ही है मेरे लिए। पर सब तो प्लेन जैसा ही है। पर मैं पिछले 1 साल से ऐसे पहाड़ी पर नहीं चल रहा हूँ, तो 1 साल के बाद
तो दोस्तों अभी हम काफ़ी ऊपर आ चुके हैं और आपको बता दूं कि अगर आप इसी जंगल पर चल रहे हैं तो यहाँ पर तो कुछ इतना रिस्क नहीं है, क्योंकि हम साइन पर देख के चल सकते हैं बिना मैप के। थोड़ी देर पर जो साइन बोर्ड आएगा तो मैं आपको वहाँ पर दिखा दूँगा कि कैसे। भाई बहुत ही मुश्किल है यार, इतना भी मुश्किल नहीं है, पर चढ़ना वगैरह काफ़ी दिनों के बाद चल रहा हूँ तो थोड़ा मुश्किल सा होना। तो गाइस बताइए कैसा लग रहा है आपको व्यू और जंगल का जो नज़ारा है, वो आप मुझे कमेंट पे लिख के बता सकते हैं। और हाँ, तो आपसे मिलता हूँ मैं थोड़ी देर के बाद, तब तक के लिए व्यू का नज़ारा लीजिए। गाइस ये हमारा साइन बोर्ड जिसको हम जाना है, जो रेड वाला साइन बोर्ड है वो है हमारा, अच्छा तो हमें पहुंचना है। अब इसी तरह इसमें देख के चल सकते हैं, जंगल पर कुछ तकलीफ नहीं होगा। हालांकि यहाँ कुछ जानवर हैं लेकिन इतना ख़तरनाक जानवर नहीं है। आपको जंगली सुअर मिल जाएंगे और हिरन, या बाकी कुछ नहीं। काफ़ी थके हुए हैं। तो चलिए दोस्तों हम सफ़र को आगे बढ़ाते हैं। हाँ देखिए दोस्तों कितना प्यारा नज़ारा है यार, इसको बोलते हैं असली नज़ारा, सुंदर नज़ारा। देख सकते हैं कितना बढ़िया नज़ारा है यार। पता नहीं कैमरा में कैसा आ रहा होगा, लेकिन मेरे को तो बहुत बढ़िया नज़र आ रहा है यार। आटला Milan. वो मिलान, Called Milan. But it is Adler, kein Milan. nein, das ist kein Adler. That's not eagle. Nein. That's eagle. It's too small for eagle. This is eagle, Simone. Kein Igel, kein Adler. Es ist ein Milan, glaub mir. वाकई यार कितना सुंदर है। मौसम गर्म है और व्यू तो क्या बताएं यार। लेकिन क्या करें, जितना सुंदर है उतना ही मुश्किल है यहाँ रहने का। मेरे को भी ऐसे लगता था कि देखिए इतना सुंदर जगह है, जाएंगे घूमेंगे, लेकिन यहाँ भी आकर लगता है कि सुंदर तो है रहने के लिए, मतलब घूमने के लिए जब काफ़ी मज़ा है जर्मनी, और काम करे और बैठने के लिए तो भाई काफ़ी मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। लेकिन क्या कर सकते हैं यार, इसको कहते हैं शायद जिंदगी। कितना मज़ेदार है यार व्यू। हम उधर से आए थे गाइस, इस जंगल से अभी यहाँ निकल चुके हैं और अभी इस जंगल के अंदर जाएंगे। तो मैं मिलता हूँ थोड़ी देर पर आपको। मैं वीडियो को ज़्यादा, तो ये है गाइस जर्मनी का ब्लैक फॉरेस्ट, और जर्मन भाषा में से कहते हैं श्वार्ज़वाल्ड।
काफ़ी मज़ेदार है यार। सुपर यार, क्या बात है इसका असली व्यू। It's amazing, right? Can you hear that? लोग साइकिलिंग कर रहे हैं। क्या होता है यार। काफ़ी ऊपर आ चुके हैं अभी, और ऊपर जाना है दोस्तों। हालांकि तरफ नहीं चलेंगे, इस ट्रिप को ख़त्म करके रहेंगे चाहे जो हो जाए। तो चलिए चलते हैं। तो दोस्तों अभी हम नीचे जा रहे हैं, नीचे की तरफ। तो यहाँ से भी काफ़ी सुंदर नज़ारा दिख रहा है। काफ़ी मज़ा आया चल के जाने का। थोड़ा सा धूप थोड़ा गर्म है, लेकिन इतना हवा की वजह से इतना गर्म नहीं हो रहा है। और हाँ, अभी हम लोग शायद 6 से 7 किलोमीटर चल के आए हैं यहाँ तक, और शायद 4 से 5 किलोमीटर चलना होगा शायद। अप्रॉक्सीमेटली 10 या 12 किलोमीटर के आसपास होगा शायद। ऑलरेडी 2 घंटे या 3 घंटे हो चुके हैं चल के। देखने को मिलेंगे कभी भी आप शायद कभी भी हाइकिंग पे या कुछ जंगल में जाएंगे तो आपको साइन मिलेगा, इस तरह के साइन आप देख सकते हैं। इस साइन को आप देख के आपको चलना है दोस्तों। नहीं, हाँ पता है, शायद काफ़ी लोगों को पता होगा, लेकिन मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि जो नहीं जानते हैं उसके लिए, और जो कभी जर्मनी में नहीं आए हैं उनके लिए मैं थोड़ा इंफॉर्मेशन के तौर पर बता देता हूँ। तो हम इधर पहुँच गया दोस्तों। देख सकते हैं हम उधर से हैं, जो आपको छोटा सा घर नज़र आ रहा होगा आपको, शायद कुछ घर नज़र आ रहे हो, उसके पास जो जंगल है वहाँ से हम लोग आए थे ऐसे घूम कर इस तरफ से। 4 या 5 किलोमीटर होंगे, पता नहीं। अभी हम यहाँ से आए थे, अभी यहाँ पर पहुँच चुके हैं। तो चलना पड़ेगा और थोड़ा, तो चलेंगे फिर से। पता नहीं और कितना किलोमीटर, शायद 4 या 5 किलोमीटर होगा। यहाँ से भी कुछ बढ़िया नज़र आ रहा है जो व्यू है, और शायद हमें इस तरफ जाना पड़ेगा। इस तरफ से या तो राइट की तरफ या तो लेफ़्ट की तरफ जाना पड़ेगा। श्योर कि अगेन साइन को देख के चलना पड़ेगा। साइन बहुत इम्पोर्टेंट है यार। अगर आप साइन के डायरेक्शन पर चलोगे तो आप नहीं भटकोगे, अगर आप साइन को देख के नहीं चलोगे तो आप भटक सकते हैं गाइस। देखिए दोस्तों, यहाँ से भी कुछ सीन नज़र आ रहे हैं आपको। हम
थोड़ा पहले मैंने दिखाया था हम लोग को, उधर से जो वो पहाड़ है उस तरफ के पीछे वाला पहाड़ है, वहाँ से हम लोग ऐसे करके इस पीछे वाले पहाड़ से हम लोग ऐसे करके आए। यहाँ काफ़ी दूर था, लेकिन फाइनली हम इस साइड पे पहुँच चुके हैं। अरे में कुछ घर नज़र आ रहे हैं आप सबको, कुछ घर हैं, लेकिन यहाँ के लोग इतने खेती बाड़ी नहीं करते हैं। ये सब जो दिख रहा है आपको, ये सब सिर्फ घास है जो गाय के लिए रखा है शायद। तो दोस्तों आई थिंक हम लोग पहुँचने वाला है शायद। कुछ छोटा सा नदी का जो थोड़ा आवाज़ भी सुनाई दे रहा है यहाँ पर। अगर रास्ता होगा तो हम चल के देखते हैं नदी में, थोड़ा सा मुँह धो लेते हैं, पसीना भी चला जाएगा। तो हम काफ़ी नीचे आ चुके हैं दोस्तों। पैर भी काफ़ी दुखने लग गया, अभी बहुत समय के बाद चला हूँ ना, तो थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है। चलिए देखते हैं कहीं यहाँ रास्ता होगा या नहीं। छोटे से पानी के सामने जाना या तो गाइस फाइनली हम लोग पहुँच गए हैं। अभी पहुँचने वाले हैं पार्किंग लॉट पे, जो हमारा पार्क प्लेस पे पहुँचने वाले हैं। और फाइनली देख सकते हैं जो हमारा पार्क प्लेस था वहाँ पर है। और हम गए थे, हाँ शायद वहाँ से, और हम घूम घूम के गए फिर उस पार्क के पीछे से, और यहाँ पहुँचे। अब अभी हम नीचे उतर रहे हैं। यहाँ का है। Wait, and it goes there round. Oh. Fine. आज के लिए बस इतना ही। अभी हमने खाना खाया और खाना खाने के बाद मैं अभी कार में आके बैठा हूँ, तो अभी काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो मुझे बहुत ही चल दिया था यार, बहुत था कि आप घर जाएंगे, नहाएंगे, धोएंगे और बस थोड़ा आराम करेंगे। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको अच्छा लगा वीडियो तो वीडियो को लाइक कीजिए, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो आपको मिलता हूँ मैं गाइस आप सबको मेरे नेक्स्ट वीडियो पर। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।